लूज रखेंगे। खड़ा हो जाइए बेटा, इस पर से लूज रखिए, बिल्कुल लूज। लूज बिल्कुल लूज। लूज रखिए इसमें। लूज रखिए जी। देखिए ये थोड़ा सिर झुका के रखिए नीचे। दोनों हाथ क्लॉक कर लीजिए पीछे ऐसे करके, बस खड़ा हो जाइए। ये लॉक करिए अपना, थोड़ा घूरिए, एड़ी अपनी जगह टिका के रखना, ठीक है। घूम के देखिए, थोड़ा सा एक दो कदम ठहर के आइए बेटा, पंखा चला। हाथ मार दीजिए थोड़ा सा, जिसमें प्रॉब्लम बस रिलीफ हुआ। गर्दन देखिए घुमा के, कमर में बताइए। कुछ हल्कापन महसूस हुआ? ये वाला है ना? ये है ना? हाँ, ऊपर के अंदर। हाँ, छोड़ दीजिए, लूज छोड़ दीजिए। इसे रिमूव कर देना, इसे उतार देंगे। एग्जिट होगा ये।
बैठ जाइए, मैं सेंड कर दूंगा आपको। ये तो बहुत लंबी हो जाएगी, आप भी देखते बोल हो जाएंगे, मैं वो शॉर्ट ही एडिट करके कर दूंगा। दादू पेन नहीं करती है तो गाली दीवार देते। बस